हेलो दोस्तों, आज आए थे हम वर्लपूल की वॉशिंग मशीन को चेक करने के लिए। कस्टमर बता रहा था कि जो ये वॉश टब का पानी है वो स्पिन टब में जा रहा है। चलो चेक करते हैं, इसे खोल के क्या दिक्कत हो रही है। जैसे हम इसे खोलते हैं तो इसका जो ड्रेन पाइप है पूरी तरह से गंदगी से भरा हुआ था। जो इसकी रबड़ थी वो हार्ड हो रही थी, जिसकी वजह से प्रॉपर बंद नहीं हो रही थी, तो पाइप ये थोड़ी बहुत अंदर रह जाती, जिसके कारण वॉश टब का पानी धीरे धीरे निकलता रहता था। कस्टमर इस पानी के निकलने की वजह से पाइप को ऊपर टांग देता था, जिसके कारण जो पानी था वॉश टब का वो स्पिन टब में चला जा रहा था। धन्यवाद।